बहुत समय पहले किसी शहर में कट्टू और चिंकी अपने मम्मी पापा के साथ रहते थे। वो दोनों हर त्योहार बहुत खुशी से मनाते थे, लेकिन छोटे होने की वजह से उनके मम्मी पापा कभी भी उन्हें रंगों वाली होली नहीं खेलने देते थे। लेकिन इस बार चिंकी और गट्टू ने तय किया कि चिंकी, इस बार हम मम्मी पापा को मना कर ही रहेंगे कि वो हमें रंगों वाली होली खेलने दें। हाँ गट्टू, इस बार हम रंगों वाली होली खेल कर ही रहेंगे। वो दोनों मम्मी पापा के पास गए और बोले, मम्मी पापा, अब हम बड़े हो गए हैं और आपको हमें रंगों वाली होली खेलने देनी चाहिए। पर तुम दोनों रंगों वाली होली खेलते तो हो। वैसे नहीं, इस बार हम अपने आप रंगों वाली होली खेलेंगे। हर बार की तरह आपके हाथों से माथे पर टीका लगाने वाली होली नहीं मनानी। इस पर मम्मी पापा ने एक दूसरे को देखा और कुछ सोच कर बोले, ठीक है, इस बार तुम रंगों वाली होली खेल सकते हो, लेकिन तुम दोनों अपना ध्यान रखना। ये, इस बार हम रंगों वाली होली खेलेंगे। ये, इस बार हम रंगों वाली होली खेलेंगे। अगले दिन सुबह सुबह ही वो दोनों होली खेलने के लिए तैयार हो गए। मम्मी, हैप्पी होली। मम्मी, रंग दो, हम रंग से होली खेलेंगे। ये लो रंग। रंग मिलते ही दोनों होली खेलने लगे। तभी उनके घर की बेल बजी। मम्मी ने दरवाजा खोला तो सामने शर्मा जी और उनकी पत्नी हाथ में रंग लेकर खड़े थे। हैप्पी होली। तभी बच्चों ने देखा कि शर्मा जी के पास उनकी बेटी सोना भी खड़ी थी। वो उसे रंग लगाने के लिए आगे बढ़े। होली है होली, रंगों वाली होली। होली है होली, रंगों वाली होली। लेकिन सोना ने उन्हें हाथ के इशारे से रोक दिया। रुको, मुझे रंग मत लगाना, मैं होली नहीं खेलती, मुझे रंगों से खेलना अच्छा नहीं लगता। इस पर कट्टू और चिंकी एक दूसरे को देखकर मुस्कुराए। क्या बोल रही है, ये रंगों से नहीं खेलती। वही तो, पर हम तो खेलते हैं ना। और उन लोगों ने सोना को बहुत सारा रंग लगा दिया। होली है होली, रंगों वाली होली। होली है होली, रंगों वाली होली। रंग लगने पर सोना रोने लगी। मम्मी, पापा, देखो ना, इन दोनों ने मुझे रंग लगा दिया। शर्मा जी अपनी पत्नी और बेटी के साथ चले गए, लेकिन चिंकी और गट्टू को अभी और होली खेलनी थी। चिंकी, अब हम किसके साथ होली खेले? हाँ, अब हम किसके साथ होली मनाएंगे? तभी चिंकी ने अपने पालतू कुत्ते टॉमी को देखा। भैया टॉमी, आओ इसके साथ होली मनाते हैं। और वो दोनों टॉमी के साथ होली मनाने लग गए। होली रे होली, रंगों वाली होली। होली है होली, रंगों वाली होली। होली खेलते खेलते कुछ रंग टॉमी की आंखों में चला गया और वो जोर जोर से भौंकते हुए रोने लगा। टॉमी के रोने की आवाज सुनकर मम्मी पापा वहां आए और टॉमी को ऐसे रंगा हुआ देखा तो गुस्सा हो गए। चिंकी, गट्टू, ये तुम दोनों ने क्या किया? पहले तुमने सोना को जबरदस्ती रंग लगाया और अब टॉमी को? मम्मी पापा का गुस्सा देख दोनों रोने लगे। मम्मी, पर हम तो बस होली खेल रहे थे। आप हमें क्यों डांट रहे हो? बच्चों को रोता देख मम्मी पापा का गुस्सा शांत हो गया। रो मत बच्चों, असल में गलती हमारी है। हमने ही तुम्हें होली खेलने की परमिशन तो दे दी, पर उसके रूल्स नहीं बताए। रूल्स? रूल्स? हाँ, रूल्स। होली का पहला रूल ये है कि हमें कभी भी किसी के भी साथ जबरदस्ती होली नहीं खेलनी चाहिए। और दूसरा ये कि जानवरों की स्किन बहुत नाजुक, मतलब सेंसिटिव होती है, और रंग उनकी आंखों में भी जा सकता है, इसीलिए हमें उनके साथ भी होली नहीं खेलनी चाहिए। ठीक है मम्मी पापा, हम ये रूल्स याद रखेंगे। ठीक है मम्मी पापा, हम लोग सच में ये रूल्स याद रखेंगे। आप सभी बच्चे भी होली खेलते टाइम इन रूल्स को जरूर फॉलो करना और अपने मजे के लिए किसी को नुकसान मत पहुंचाना। हैप्पी होली।